अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में इस मौजू के साथ कि अदरक के हैरान करने वाले फ़ायदे। दोस्तों, अगर आप खांसी से परेशान हैं, आपने बहुत सारी दवाइयाँ खाकर देख ली, सिरप पी कर देख लिए, लेकिन खांसी से आपको छुटकारा नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों मैं आपको बहुत ही लाजवाब फार्मूला बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आपको लेना है थोड़ा सारा अदरक। थोड़ा सा अदरक लेकर आप उसको भून लें, और अदरक जब भुन जाए तो आप उसका पाउडर बना लें, उसको आप पीस लें। और जब पाउडर तैयार हो जाए तो 1 चम्मच पाउडर को थोड़े से शहद में मिला लें उसको, और मिलाने के बाद आप उसको इस्तेमाल करें। सुबह को खाली पेट इस्तेमाल करें, या फिर आप रात को सोते समय इस्तेमाल में लाएं। दोस्तों, आपको ये इस्तेमाल करना है 15 दिन तक रेगुलर लगातार इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह आपकी खांसी कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, आपको खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। और जो सीने पे आपके कफ जमा हुआ है, तो दोस्तों ये कफ को भी दूर करेगा और खांसी से भी आपको निजात दिलाएगा। तो ये बहुत ही लाजवाब ये दोस्तों फार्मूला है, आप इसको इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, एक बात का ये भी ख्याल रखें कि इसको चाटने के बाद में आधा घंटा या पौन घंटे तक आपको पानी नहीं पीना है। जब इसको आप चाटेंगे रात को सोते समय, तो उसके बाद आधा पौन घंटे तक आपको पानी नहीं पीना है। इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, जाते जाते एक बात और सुनते जाएं। अपने हाथों से गलती करने की वजह से, किसी क्रीम या स्प्रे का इस्तेमाल करने की वजह से आपकी नसें कमज़ोर हो चुके हैं, मनी आपकी पतली हो चुकी है, एहतलाम, धात या जरियान की आपको शिकायत है, औरतों में सफ़ेद पानी, लिकोरिया की शिकायत है। दवाई देसी जड़ी बूटी से तैयार की जाती है। इंडिया में आप जहाँ भी चाहेंगे दवाई आपको पहुँचा दी जाएगी। नंबर आप मेरा स्क्रीन पर देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम।